المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر خالق البارئ المصور الغفار قهار الوهاب الرزاق الفتاح عليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل سميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير حليم العظيم الغفور الشكور علي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود مجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل قوي المتين الولي الحميد الموصي المبدي المعيد المهي المميت حي القيوم واجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر اول الاخر ظاهر الباطن والي المتعال البر والتواب المنعم المنتقم وافو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والاكرام رب المقسط الجامع الغني المغني المانئ الدوار نافع النور هادي البديع باقي وارث الرشيد الصبور يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم صدق الله مولانا العظيم حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خاتم النبیین کی ان کے درود اور اللہ کے ان ننانوے ناموں کی وساطت سے میں آپ کے لیے اور اپنے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ جس مقصد کے لیے تو نے ہمیں یہ پاکستان دیا تھا ہماری زندگی میں وہ مقصد ہمیں حاصل ہوتا ہوا دکھا اور پاکستان کو صحیح معنوں میں اسلام کا قلعہ یا اللہ بنا اور اس کے لیے ہم سے جو کام لینا ہے وہ ہم سے لے اور اس کا راستہ بھی ہمیں دکھا ہمیں توفیق بھی دے اور آسانی بھی فرما کیونکہ اللہ فرماتے ہیں کہ وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین اور میں نے نہیں بنایا آسمان اور زمین اور جو کچھ اس کے بیچ میں ہے محض کھیل تماشے کے لیے تو آپ اور میں کھیل تماشے کے لیے پیدا نہیں ہوئے لیکن چند باتوں پہ شکر ادا کرتے ہوئے پھر آگے اپنا مقدمہ اپنی بات رکھ کے اور مختصر کیونکہ علماء کرام بھی بیٹھے ہیں خاص کر مکی صاحب آئے ہیں میں چاہوں گا وہ زیادہ بات کریں کہ دیکھیں اللہ نے ہمیں محمدی پیدا کیا کیا ہم نے اس کا حق ادا کیا کبھی ہم نے سوچا کہ اگر کسی یہودی یا ہندو کے گھر پیدا ہوتے تو ہم اللہ کا کیا بگاڑ لیتے ہمیں اللہ نے باپ کا نام دیا کبھی اس پہ کسی نے سوچا ہے جو کچرے کے ڈرم میں پیدا ہوتے ہیں ان کی زندگی کیسے گزرتی ہے پھر مسلمانوں میں کتنے فرقے ہیں یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو تم سبھی کچھ ہو یہ تو بتاؤ مسلمان بھی ہو ایک دفعہ قائد اعظم محمد علی جناح سے کسی نے پوچھا مسٹر جناح آر یو شیعہ اور آر یو سنی تو آپ کو پتا ہے انہوں نے کیا کہا انہوں نے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھے ان کا مسلمان کہ میں مسلمان الحمدللہ ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اپنے ماں باپ سے بھی زیادہ محبت صحابہ کرام اور اہل بیت سے کرتے ہیں اسی لیے ہمارے گھروں میں جو نام ہے میرا نام علی ہے میرے بیٹے کا نام عثمان ہے میرے چچا کا نام عمر ہے میرے دادا کا نام غنی تھا عبد الغنی بات ختم پھر لڑائی کس چیز کی ہے دیکھیں ہم سب مسلمان ہیں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہم سب آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کے غلام ہیں اس میں کوئی دو رائے نہیں لیکن یہ جو نوجوان لڑکے جو ادھر بیٹھے ہیں اور یہ جو پھر آپ سے جو بڑے بیٹھے ہیں اور یہ جو یہاں پہ بیٹھے ہیں کیا صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کا درود پڑھ کے اور ان کی شان بیان کر کے اور اس طرح کی محفلوں میں شرکت کر کے اس کے بعد جا کے ہم اسی بھیڑ میں گم ہو جائیں جس بھیڑ نے آج پاکستان کو منگتا بنا دیا کوئی ادھر سے آ رہا ہے کوئی میں پاکستان کی اکانومی ٹھیک کروں گا کوئی کہتا ہے میں تمہیں ٹھیک کروں گا اصل میں ہم اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں
और उसके लिए आप जैसे लोगों की जरूरत है। आप सिर्फ मदरसों में और मस्जिदों में ना बैठें, आप उस लेवल की तालीम हासिल करें कि आप पाकिस्तान का निसाब आप बनाए, आपके हाथ से बने। आपके हाथ से जब निसाब बनेगा उसमें फिर क्या सहाबा की या अहले बैत की या आम हजरात की कोई तोहीन कर सकेगा? आप सारे के सारे बाहर बैठे हैं और आप जाप जितने 10 लाख और आ जाएं, अगर एक गलत बंदा अंदर बैठ के कलम के साथ बैठा है, आप चाहे कुछ भी कहें वो अपने काम कर जाएगा। जब आपको पता लगेगा आप एक गलती ठीक करेंगे, वो 10 और कर चुका होगा। मैं हुकूमती सर्कल्स में रहा हूं, अपोजिशन में भी रहा, हुकूमत में भी रहा, अब भी अपोजिशन में दोबारा, तमाम जमातों में गुलामाने रसूल मौजूद हैं जिस तरह तमाम मुल्क में फैले हुए हैं। लेकिन मैं आपको अलमिया, आपके आज के दौर का अलमिया बताता हूं। अलमिया क्या है? अक्रॉस द पार्टी लाइन्स गुलामाने रसूल गैर मुत्तफिक हैं, उनमें इत्तेहाद की कमी है, वो एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं है। जिन लोगों ने इस मुल्क में 75 साल से नजरियाती डाका मारा है, किसने मुल्क बना था, तो क्या वो निजाम है? कितने हैं हम? 22 करोड़ है। कितने हम में से कितने हैं जो ये निजाम नहीं चाहते? बहुत कम। अल्लाह के नाम पे मुल्क लिया, अक्सर ये अशफाक साहब ये बात क्या करते, अशफाक अहमद मरहूम ये बात क्या करते थे कि हम अल्लाह के, हमने अल्लाह से धोखा किया है, इस कौम ने, हमने और आपने, हमने अल्लाह को कहा लमिया मुतहिदा हिंदुस्तान की गलियों में फिरते हुए हमने ये कहा कि अल्लाह तू हमें अपने नाम पे अपने हबीब के सदके पाकिस्तान दे। हिंदुस्तान की गलियों गलियों फिरते रहे और ये नारा लगाते थे कि पाकिस्तान का मतलब क्या, और जब दिया तो फिर हमने क्या किया? क्या पाकिस्तान का माशी निजाम इस्लामी बना पाए? सिर्फ नारे नहीं, जज्बाती नारों से नहीं होगा। वो बड़े ठंडे दिमाग से काम कर रहे हैं, वो जो बाहर बैठे हैं और जो अंदर उनके लोग हैं। मैं सियासी बुनियाद पर बात ही नहीं कर रहा। आज मैं तहरीक इंसाफ के मेंबर के तौर पे तो नहीं आया ना, आपने मुझे पीटीआई बुलाया। आपने मुझे इसलिए बुलाया कि आपको मैं गुलाम रसूल लगता हूं। मेरी दुआ है कि मैं और आप हो, तो हमारे बीच में रिश्ता क्या है? हम में बहुत से मुख्तलिफ जमातों के लोग बैठे होंगे, कोई जमीयत जमात का होगा, कोई पीपल पार्टी का, जिसका भी होगा, लीडर हमारा एक है, नीली गुंबद वाला, सब्ज गुंबद वाला, सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमें किसी और की जरूरत नहीं। हां, मुल्की मामलात चलाने के लिए अपने हमने रहनुमा बनाए होंगे, लेकिन आज आपके सामने मैं दो बातें रखना चाहता था कि आपके सामने मैं आज क्या बात करूं। ये भी कोई रिकॉर्ड कर रहा है, लेकिन मैं कहता हूं ये वाली बातें लीक हो तो अच्छी बात है, कुछ लीकें अच्छी होती हैं। एक तो जो इस मुल्क के साथ सबसे बड़ा जुल्म हुआ है, नाजिम आला साहब भी बैठे हैं, हमारे और रफ़ाकार भी बैठे हैं, बिलाल जिसकी वजह से मैं इधर आया, तुम नाचते, जिसने मुल्क बनाया वो इस दौर का एक वलीउल्लाह था और वो एक गुलाम रसूल था, और उसको सेक्युलर बना के इस मुल्क के साथ जुल्म किया गया, उसका नक्शा सेक्युलर के तौर पर किया गया। वो शख्स जो अपने डेथ बेड पे कह रहा है, जब उसकी सांस निकल रही थी, कायदे आजम के आखिरी अल्फाज क्या थे? अभी कश्मीर के साबिक वजीर आजम और सदर भी यहां तशरीफ फरमा थे, कायद के आखिरी अल्फाज क्या थे? कायद के आखिरी अल्फाज थे, कश्मीर मुजाहिदीन, कश्मीर फलस्तीन और महाजरीन जो उधर से आए थे, जिन्हें पार्टीशन में इधर आए। और आखिरी अल्फाज अपनी बहन को क्या थे? अपनी बहन फातिमा जिनार रहमतुल्लाह को वो प्यार से फती कहते थे, फती, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह खुदा हाफिज, दीज वर हिज लास्ट वर्ड्स। और आखिरी जो उसकी मैं चंद स्पीच आपके सामने रखता हूं, जो अक्सर आपके प्रोग्राम में उसका हवाला भी देता हूं, और आपके सामने ये मुकदमा रखना चाहता हूं कि इस मुल्क के साथ ये दगाबाजी क्यों की गई? क्यों इस मुल्क का मोहम्मदी जज, मोहम्मदी जर्नैल, मोहम्मदी ब्यूरोक्रेट,
محمدی سیاستدانوں کے حوالے نہیں کیا گیا اور جو تھے ان کو فارغ کیا گیا. جس نے کبھی رد قادنیت پہ مہر تصدیق ثبت کرنے میں بنیادی کردار ادا کیا یا تو اس کو ہوا میں پانچ فوج اٹھا دیا گیا پھانسی کی صورت میں جو ایٹم بم لایا, یا جس نے یہ کہا کہ روس تو ٹوٹ گیا اب سینٹرل ایشیا میں اسلام کا پرچم لہرائے گا, اس کو کہا گیا کہ نہیں یہ ہمارا ایجنڈا نہیں تھا, آپ کا کام پورا ہوا, خدا حافظ. آپ سمجھ گئے میں کس کی بات کروں. تو میرے بھائیو, قائد کی ایک سپیچ, آج بڑے بڑے اکانومسٹ آتے ہیں, میں 9 سال سے پارلیمنٹ میں ہوں اور ہر بجٹ سپیچ میں میں نے اس دفعہ نہیں تھا باہر تھا, اس دفعہ بجٹ میں نہیں تھا لیکن بجٹ سے پہلے وہ آخری رات میں اپنا کام کر گیا تھا, لیکن ہر سپیچ میں میں یہ ایک نقطہ سامنے رکھتا ہوں کہ میں اکانومسٹ نہیں ہوں, نہ میں عالم دین ہوں, نہ میں مفتی ہوں, نہ میں حافظ ہوں, ایک اتنا سا غلام رسول ہوں, لیکن ایک بات پہ میں کلیئر ہوں کہ جب میرا اللہ کہتا ہے قرآن میں کہ میرے اور میرے حبیب سے جنگ کرو گے اگر تم سود کرو گے, تو ہم میں کس میں یہ استطاعت ہے کہ اپنے اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم جنگ کریں. اور جب اس ملک کا قائد بھی, میں اسٹیٹ بینک کے گورنرز اور اسٹیٹ بینک کو ہمیشہ یہ کہتا رہا کہ آپ چور ہیں قائد اعظم کے, آپ قائد اعظم کے چور ہیں, آپ نے ان سے دھوکہ کیا ہے, آپ نے حکم عدولی کیا ہے. The founder of the nation, قائد اعظم محمد علی جناح, when he addressed the state bank of Pakistan, جب اسٹیٹ بینک بن رہا تھا آج سے بہت سال پہلے, جب ہمارے آپ کے والد بھی شاید پیدا نہیں ہوئے تھے, 1948 میں, اور پڑھو تو صحیح وہ کیا کیا گیا, انگریزی میں ہے مفہوم اس کا بتا دیتا ہوں, ویسے انگریزی پہ بھی ایک بات کروں, ایک گھوڑا ہے اس کی سواری کرو, اپنے اوپر سوار مت کرو, اچھا گھوڑا ہے فخر مت کرو, فخر کس پہ کرنا ہے, اس اونٹنی پہ جس پہ بیٹھ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں قیام کیا تھا مدینہ منورہ میں پہلی رات. میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے, وہ دین بیچ غریبی میں نام پیدا کر. تو میرے بھائیوں, انگریزی سیکھو انگریز کو مات دینے کے لیے, حکمت مومن کی میراث ہے, انگریزی انگریز سے بہتر سیکھو لیکن انگریزی سیکھ کے اس کو عربی پہ لاؤ. فخر اپنی شلوار قمیض پہ ہے, فخر اپنی اردو پشتوں پہ ہے, ہاں گھوڑا ہے ہتھیار ہے انگریزی. میں نے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں آرگومنٹس ہوتے دیکھے کہ ایک آدمی, میں بات کہیں اور چلی جائے گی, صرف ایک نقطہ رکھے ادھر واپس آتا ہوں, ایک آدمی جس کے بیٹے کی 302 کا کیس چل رہا ہے کہ یا بیٹا پھانسی ہوگا یا بری ہوگا, جس زبان میں بات ہو رہی ہے وہ بھی نہیں سمجھتا, جو ادھر سے آرگومنٹ سنے جا رہے ہیں آرڈر آ رہا ہے وہ بھی نہیں سمجھتے, جب بھی انگریزی میں, میرے جیسا وکیل بھی انگریزی میں, بابا جی بیٹھے ہیں کہ میں کیا کروں مجھے پتہ ہی نہیں لگ رہا, وکیل صاحب بتاتے ہیں پھر بیٹا بری ہو گیا یا پھانسی چڑھ گیا. آزادی کا ایک مطمئن نظر یہ بھی تھا کہ ہم اپنے ذہنوں کو تو آزاد کریں, 200 سال جس کے نیچے رہے فطری عمل ہے کہ آپ اس سے اثر لیں گے, لیکن ہمارے ساتھ انہوں نے کیا کیا, ہمارے کلچر کو اپنے پیروں تلے روندا, جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کا تاج تھا اس کو میریٹ اور پی سی اور اس طرح کے ہوٹلز کے باہر جو دربار ہے اس کے سر پہ رکھا, جو وقت کا سردار ہوتا تھا آج بھی سردار چودھری عزت والا عالم ان کے سر پہ تاج ہوتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا, کلہ مبارک ہوتا ہے, پگڑی ہوتی ہے, اس کے سر پہ رکھا تاکہ ڈسگریس ہو, آپ کے قومی لباس میں سر پہ پگڑی رکھ کے دروازہ کھلواتے ہیں آپ سے, آپ کے لیے. یہ کلچر ہم چینج نہ کر سکے, وہ سوچ ہم چینج نہ کر سکے, تو قائد کیا کہہ گئے, اسٹیٹ بینک کو کہا کہ میں بڑے غور سے, آئی شیل واچ وتھ کیننس, اس کو پڑھیں آپ, آئی شیل واچ وتھ کیننس دا ورک آف یور ریسرچ آرگنائزیشن اینڈ ڈیوائزنگ دا بینکنگ پرنسپلز ان اکارڈنگ ود اسلامک اکنامک سسٹم. اور پھر یہ بھی کہتے ہیں, لمبی اسپیچ ہے, میں اسمبلی میں 2-3 بار بول چکا ہوں, اسٹیٹ بینک کی سائڈ پہ بھی ہے, شرم نہیں آتی ان کو, قائد کی سپیچ لگائی ہوئی عمل کوئی نہیں. قائد نے فرمایا کہ میں ویسٹرن اکنامک سسٹم کو دیکھ چکا ہوں, یہ عالمی دنیا کو 2 عالمی جنگوں کے سوا کچھ نہیں دے سکا, آؤ ہم مغرب کو اپنا معاشی نظام اسلامی دیں. اور ہم نے ان کو ٹائی لگا کے یہ سب پیش کیا جیسے پتہ نہیں کوئی انگریز سے بڑا انگریز تھا, جو آخری وقت میں یہ کہہ گیا. آج میں ادھر بیٹھا کہہ رہا تھا, سوچ رہا تھا میں آپ سے قائد کی کون سی ایسی بات کروں, وکلا کے سامنے جب گئے کراچی میں, ان کی 11 اگست کی سپیچ کو لے کر بڑے ڈرامے کریٹ ہوئے,
11 अगस्त की स्पीच में कौन सी नॉन इस्लामिक बात कायद ने की है? क्या इस्लाम गैर मुस्लिमों को मजहबी आजादी नहीं देता? देता है। क्या इस्लाम गैर मुस्लिमों को इजाजत नहीं देता कि वो अपने मजहब के मुताबिक इबादत करें? देता है। क्या उनकी लाइफ लिबर्टी प्रॉपर्टी की हिफाजत की जमानत नहीं देता? तो यही तो कहा बात की लाइक रहा फिद्दीन, देयर इज नो कंपल्शन इन रिलीजन, अल्लाह कहता है। तो जब वो कहते हैं कि यू फ्री टू गो टू योर टेम्पल्स, यू फ्री टू गो टू योर मॉस्क्स एंड चर्चेस, तो वो क्या कह रहे हैं? वो यही कह रहे हैं जो अल्लाह कहता है। कि अल्लाह क्या कहता है? क्या आप उनके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था? आप उनके दो नंबर झूठे खुदाओं को बुरा मत कहो, कहीं वो तुम्हारे सच्चे अच्छे खुदा को झूठा ना कहें। उनकी इबादतगाहों की हिफाजत करो, हाँ उनके दीन की तालीम दो, तरवीज दो, और अगर आपके आपके जेर नगर इलाका है तो उनको जिम्मी की हैसियत दो, या इस्लाम कबूल करें या जजिया दें। लेकिन आप उनकी बेइज्जती का, उनकी जान लेने का, जब तक वो तलवार ना उठाए, कोई है कोई हक? वला तकूलु लिमा युक्तलु फी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहया वलकिन ला तशऊरून। तो कायद ने वो क्लास स्पीच करते हुए कराची में फरमाया था, ये पढ़े आप और अपने बच्चों को बताएं, ये छुपाई गई है बातें हमसे। वो चाह रहे थे कि मुल्क जिस बात पे बना था वो बात पूरी ना हो। आज इस मुल्क में इसराइल को तस्लीम करने की बातें होती हैं, शर्म नहीं आती उनको? ये 22 करोड़ के मर गए, हमेशा 2-3 साल बाद या खत्म नबूवत पे हमला होता है, और या इसराइल की बात छिड़ी जाती है। जब तक एक भी ऐसा नौजवान जिंदा है, किसी का बाप भी पाकिस्तान से इसराइल को तस्लीम नहीं करा सकता। जो बंद कमर में बैठ के मंसूबे बना रहे हैं, उनको कहो 22 करोड़ को दफन करना और कैद की रूह को भी साथ दफन करना। क्योंकि कैद ने क्या कहा था? ये बंदा नाचीज असेंबली के फ्लोर पे तारीख रकम करके चला गया है, मैं नहीं रहूंगा, फजाओं में ये बातें घूमेंगी। कि कायद ने क्या कहा था? आज से 2.5 साल पहले, 2019 में 3 साल पहले ये बात आई कि जनाब इसराइल से कोई जहाज आ गया है। अच्छा, ये बात आई, मैं खड़े होकर ये कहा, कायद की बात मैंने फ्लोर ऑफ सेनेट ऑफ पाकिस्तान की। कि कायद ने फरमाया था कि इसराइल इज द इनलेजिटिमेट चाइल्ड ऑफ वेस्ट, इसराइल मगरब का नाजायज बच्चा है, इसको तस्लीम करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। हाँ, कायद से कोई बड़ा लेके आ जाओ, कायद से कोई बड़ा कायद आजम दूसरा कोई ले और वो फतवा चेंज कर ले तो फिर ठीक है। बड़े लोग खामोश भी रह जाते हैं इस बात पे। वो यार जिंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है, मेरे हिस्से में जो इज्जत थी किसी के बाप ने रोक सकी? छोड़ो, हज़रत अली फरमाते हैं रज़ी अल्लाह अन्हु को, वैसे ही जो है अगर इस जिंदगी का एंड इसी पे के मौत है तो शहादत बेहतरीन अंजाम है, ऐसे ही है ना? तो ये बात भी कायद कर गया, पढ़ा ही नहीं आपने यार, आपको किसी ने पढ़ने ही नहीं दिया। जो वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम है, मैं वो कला वाली बात भी फिराऊंगा, भी करूंगा वो बात। वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम जहां से मैं पढ़ा हुआ हूं, वहां आपको मुफ्ती महमूद साहब, मुफ्ती शामिजई साहब, मुफ्ती आजम पाकिस्तान, शाह वलीउल्लाह, वो वगैरह नहीं, उस तरफ आपको नहीं जाने देते। वो कहते हैं ये वाला पढ़ो, और जो आप मदरसों में हैं उनको उस तरफ। जब अंग्रेज के दौर में, अंग्रेज से पहले जब मुसलमान के नीचे ये बर सगीर था, मदरसे में दुनिया और आखिरत दोनों पढ़ाई जाती थी, जाके चेक कर ले। जब अल्लाह कहते हैं कि वैस खौल रब कलिल मलाइकत इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, कि मैं जमीन पे अपना खलीफा बनाने वाला हूं, तो हम में से कुछ लोग दीन की तरवीज करेंगे और हम में से कोई मोहम्मदी पायलट, मोहम्मदी रॉकेट इंजीनियर, मोहम्मदी इंजीनियर, मोहम्मदी डॉक्टर बनेंगे। अगर आप नहीं बनेंगे तो वो बनेंगे, फिर आपको ड्रोन से मारेंगे और आप सब जनाजे पढ़ते रह जाएंगे। तो क्यों नहीं जाते हम उस इलम की तरफ जो हमारी मीरास है? तो कायद ने वो कला को कहा 11 अगस्त की स्पीच के बाद, अंग्रेजी में है, मफहूम उसका ये है कि वो कहते हैं कि मुझे इत्तलात मिल रही है और ये कंफ्यूजन क्यों है? व्हाई दिस फस? फस अंग्रेजी में कंफ्यूजन को कहते हैं, शक शुबात को। वो कहते हैं इस शरिया लॉ, कोई और नहीं, एंग्लो सैक्सन लॉ नहीं जो हम पढ़े हुए हैं कला की, कि लॉर्ड में क्या कि कानून की बात कायद ने नहीं की थी। कायद क्या कहते हैं? जाके पढ़ो ना। और वो कला को भी कहता हूं, बड़े बड़े जोरस को भी कहता हूं, बड़े बड़े जज साहबान को भी कहता हूं, पाकिस्तान के बड़े बड़े वो कला नामी ग्रामी जो एक केस के 5 करोड़ देते, उनको भी कहता हूं जाके चेक तो करो। कराची बार एसोसिएशन को क्या कहा था कायद ने? कि शरिया लॉ is as relevant today as it was 1300-1400 years ago. कि शरिया कानून आज भी उतना ही relevant है जितना 1400 साल पहले। तो दोस्तों, एक तो इस शकाकों बाईद को खत्म करें,
पाकिस्तान कलमे के नाम पे बना था, इसमें तो बड़े खुश होते हैं, कलमे के नाम पे चलाएगा कौन? जो लोग मुस्तार ले गए उन्होंने तो सिर्फ यूनियन जैक उतार के पाकिस्तान का झंडा ऊपर लहराया और निजाम वही चलाया, इकोनॉमिक सिस्टम वही, जुडिशियल सिस्टम वही, आपका ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम जिससे आप आपका डीसी डीपीओ के पास जाते हैं लेके देना इंसाफ, जब तक अली मोहम्मद जैसे किसी मिनिस्टर या किसी एमएनए एमपीए से आपने फोन नहीं करवाया, आप अंदर घुस के दिखाएं मुझे। तो इकोनॉमिक सिस्टम जब तक इस्लाम पे लेके नहीं आएंगे, जब तक हम अपना जुडिशियल सिस्टम, मक्की साहब सऊदी अरेबिया से तशरीफ लाए हैं, कुछ दोस्त हमारे यूके में भी रहे होंगे, इस तरह के ममालिक में आप किसी से जुल्म करके देखें, वो आपको धमकी देता है, क्या कहता है? ये नहीं कहता मैं बंदे लेके आऊंगा, वो कहता है मैं तुम्हें कोर्ट लेके जाऊंगा। क्यों? सिस्टम ऐसा है, जुल्म करोगे अदालत नहीं देखेगी अली मोहम्मद या कोई आम आदमी है, इंसाफ करेगी। और जिसने दुनिया में चाहे मुसलमान हो गैर मुस्लिम, जिसने उमर ही निजाम कायम कर दिया, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में उमर लॉ पढ़ाया जाता है मेरे भाई, आपको पता है नॉन मुस्लिम कंट्रीज हैं, इवन उसमें बहुत से जो हैं वो क्रिश्चियन भी नहीं है, अल्लाह रसूल को भी नहीं मानते, अपना जो उनके क्राइस्ट हैं, ईसा अलैहिस्सलाम को क्राइस्ट कहते हैं, उनमें से तो बहुत से जो है वो कम्युनिज्म पे बिलीव करते हैं, लेकिन जो उन्होंने उमर लॉ पे अमल किया, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु के, और आज अब उमर फारूक जलानों का लॉ यहां इंप्लीमेंट करके तो दिखाएं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की समल पे अमल करके तो दिखाएं, हम सब अमल करके दिखाएं ना कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी से ज्यादा बेटी तो कायनात में कोई नहीं है मुअज्जज। हज़रत फातिमा-तुज़्ज़हरा रज़ियल्लाहु के बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा के चले गए कि अगर कोई जुर्म फातिमा बिनते मोहम्मद भी करेगी तो उस पर भी हक कायम होगी? कहा फरमाया था कि नहीं फरमाया था? तो कब अमल करेंगे अपने मुल्क में? मैं किसी कोई सियासी बात नहीं कर रहा, मैं अमूमी बात कर रहा हूं। इकोनॉमिक सिस्टम, अदालती सिस्टम जब इंसाफ पे आएगा, और जो हुकूमती निजाम है वो जब, और वो तब आएगा। मैं आज अमली बात आपके सामने करना चाहता हूं, कोई जज्बाती नारे भी नहीं लगवाना चाहता, और सिर्फ जन्नत कमाने भी हम नहीं आए, जन्नत बिल्कुल हमारा मुतमईन नजर है, लेकिन इस दुनिया में जब तक अल्लाह का निजाम नहीं आता, जब तक हम इस दुनिया में कुफर से अपना बदला नहीं लेते, जब तक अपने मस्जिद अक्सा को आजाद नहीं करते, और ये हिंदुस्तान को भी मैं कहता हूं, मैं अक्सर मोदी को कहता हूं कि तुम पाकिस्तान के कश्मीर की बात करते हो, हमने तो श्रीनगर पे बस ही नहीं करना, तुम्हारा तो लाल किला भी हमारा है, उधर भी तो पाकिस्तान का झंडा कभी इस्लाम का लहराता था, तो ये कौन करेगा ये काम? कौन करेगा ये काम? या आप और हम करेंगे इंशाल्लाह। आज हमने सिर्फ आपको तो पता है, जो हमारे कोट टाई लगा के जाते हैं आपके हमारे भाई हैं बच्चे, मेरे भी बच्चे उसी स्कूल में पढ़ते हैं, उनको बताना नहीं है कि सैयद शहदा कौन थे, हजरत अमीर हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कौन थे, उनको बताना नहीं है कि हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु को क्यों अल्लाह के रसूल ने मांगा कि दोनों उमर में से एक दे दे, लेकिन उमर बिन खताब दे दे तो मैं तुमसे राजी होऊंगा। उनको बताना नहीं है कि अब्दुलरहमान बिन औफ अरबपति बन के भी रज़ियल्लाहु क्यों अशरा मुबशरा में और जन्नत में मकाम अपनी जिंदगी में बना गए, साहब बिन अबी वकास का मकाम उनको कौन बताएगा? क्या सिर्फ मदरसों में पढ़ के और जो मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम है उनको कौन बताएगा? और अगर मदरसों के बच्चे सिर्फ इस तरफ आएंगे और आप जज जर्नल नहीं बनेंगे तो निजाम यही चलेगा, चाहे आप 10 नस्लें और भी गुजर जाएं। तो एक तो ये नुकता कि हम ये डिस्टेंस दूर करें मजहबी लोगों का और उमूर मुमलिकत का, और फिर खुदा रहा पहले मैं अपने पे इंप्लीमेंट करूं फिर आप करें, जिस भी जमात से आपका ताल्लुक है, मैं इमरान खान से पूछूं, आप फजल रहमान साहब से पूछें, हजरत उमर फारूक से बड़ा कोई है? तो अगर उमर से सवाल हो सकता है तो फजल रहमान साहब से और इमरान खान से नहीं हो सकता? वो कौन करेगा? इमरान खान से सवाल तो फजल रहमान साहब के लोग करते हैं, मैं करूंगा तो बात बनेगी, और फजल रहमान साहब से तो हम रोज तकरीर करते हैं, उनके अपने बंदे में कभी कोई हिम्मत पैदा होगी? कोई अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु जैसा उनके पैरों की खाक जैसा कोई पैदा होगा? पैदा होगा तो मुल्क आगे बढ़ेगा, फिर हमें कोई स्टेट्समैन मिलेगा हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु जैसा, हमें कोई शेर खुदा मिलेगा, उनका शहादत होगा कि अल्लाह के वादे कमजोर पड़ गए, जो मदद फतेह खैबर को आई थी कि आज नहीं आ सकती, 1400 साल तक ताहूत अपनी पूरी ताकत और आबोताब के साथ है, हर घर में घुस चुका है, हर मोबाइल के जरिए पोर्नोग्राफी आप
आपकी बेटी बच्ची आपको पता ही नहीं वो किस किस से फोन पे रब्ते में, ऐसी हालत में भी जब कोई अल्लाह से मदद मांगेगा, मैं आपको लिख के देता हूं साहबा कराम नजरानों से ज्यादा मदद अल्लाह में देगा, क्योंकि 1400 साल बाद साहबा का नाम लेने वाले और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। तो दूसरी और आखिरी बात, जिस जिस जगह पे हो इस्लाम और पाकिस्तान की नजराती सरहदों की हिफाजत करो, और सिला पाकिस्तान की हुकूमत यार अपने अमीर से नाजिम आला से मत मांगो, वहां ना नाजिम आला साहब होंगे ना अमीर साहब होंगे ना पाकिस्तान के सदर या वज़ीर आज़म होंगे, वहां तो वत्तकु यौम ला तज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन है, कोई किसी के काम नहीं आएगा। तो जहां जहां पाकिस्तान की नजरियाती सरहदों पर अटैक हो वहां अपना डिफेंस हम करें, इल्मी तरीके से करें, कुछ काम खामोशी से करें, अपने जैसे गुलामान रसूल को बगैर किसी को कहे खामोशी से सिस्टम के अंदर घुसाते जाओ, पढ़ाते जाओ और सीटों पर बैठाते जाओ, फिर मैं देखता हूं कैसे खत्म नबूत पे हमला करता है। ये इस नाचीज के हाथ से अल्लाह के कर्म से मैं अल्लाह के हुजूर कुछ लेके नहीं जाऊंगा, लेकिन ये चीज सामने जरूर रखूंगा जो खातम नबीन की करारदाद, अभी बिलाल वगैरह से बात भी हो रही थी, खातम नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो करारदाद आपके इस भाई के हाथ से 2020 में अल्लाह ने पास की, आज लाजिम है, लाजिम कर दिया है पार्लियामेंट से हमने, जो सदर जो वजीर आजम जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ DGISI जो जज या गवर्नर या सेक्रेटरी इंटीरियर या कोई IG या कोई स्कूल का प्रिंसिपल या वाइस चांसलर जो कि खत लिखे जो कि दर्सी कुतुब में नाम आए, जहां हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्म शरीफ आएगा वहां खत्म नबीन लिखा हुआ होगा साथ, ये लाजिम है, जो नहीं करेगा वो पार्लियामेंट के उस करारदाद का बागी होगा। ये कर गए हम, और मैं PTI नहीं, मैं सिर्फ हरकारा था, मैं सिर्फ पढ़ने वाला था, कराने वाला वो था और सबका तावन था, इवन नॉन मुस्लिम्स ने भी उसमें हमें सपोर्ट किया पार्लियामेंट में, और एक और लॉ भी पास कर चुके हैं करारदाद जिसको इंशाल्लाह लॉ भी बनाएंगे जब कभी मौका दोबारा मिला, कि कोई पाकिस्तान की, देखें ये अमली काम है, बहुत से गुलामान रसूल मुमताज कादरी साहब जैसे जमीन के अंदर दफन पड़े, निजाम फिर भी वही है, उमूर मुमलिकत में बुनियादी काम करते हुए चले जाएं, करारदाद पास की पूरे ऐवान के तावन से, कोई पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी 16 साल डिग्री तब तक नहीं देगी जब तक उसको इंश्योर ना कर ले, कोई यूनिवर्सिटी सरकारी तब तक डिग्री नहीं देगी 16 साल जब तक इसको इंश्योर ना कर ले कि कुरान को उसने 16 साल में तर्जुमे तफसीर से पढ़ाने का एहतमाम किया हुआ है। अब कोई यूनिवर्सिटी नहीं करती वो बागी है। मुझे पता है आज पाकिस्तान इंटरनेशनल सतह पर एक तरह से गुलाम ही है, ना होते तो कब काम शरीयत का निजाम लागू कर चुके होते, लेकिन इसी पार्लियामेंट से जो एक तागूती निजाम के अंदर से बना हुआ एक सिस्टम है, इस्लाम में तो शूरा है लेकिन जब तक ये सिस्टम है इसको हमने इस्लाम के लिए इस्तेमाल करना है भाई, जब तक नहीं आएगी कोई इस्लामी सिस्टम तब तक हम सत्तू पी के सो जाए। इसी सिस्टम से पास किया कि जो बच्चों से रेप करेगा जिनसी ज्यादती करेगा उसको चौक में फांसी दो, इसी पार्लियामेंट से करा के गया हूं। 2017 की 16 की बात है, एक मैं नाम नहीं लेता, एक खातून पार्लियामेंटेरियन एक कानून लेके आई, मेरे पास जमात इस्लामी और जमीयत उलमा इस्लाम के कुछ दोस्त पार्लियामेंटेरियन साथ आए, उन्होंने कहा तुम बड़ा बोलते हो उसके हमारा साथ दो, का क्या चीज है, उन्होंने कहा छोटी उम्र की शादियों के खिलाफ एक बिल कोई ला रहा है, तो उस पर मैंने इस्लामी नजरियाती काउंसिल की रिपोर्ट पढ़ी, मौलाना शिरानी साहब उन्होंने मुझे दी, उन्होंने उस जमाने में इस्लामी नजरियाती काउंसिल के चेयरमैन भी रहे, उसमें रिपोर्ट में यह था कि छोटी उम्र की शादियों का बहाना बना के असल में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु को टारगेट करने का हमेशा प्लान होता है, तो उसको कभी नहीं होने देना, और इस्लाम में वैसे भी शादी उम्र नहीं बलूगत की बुनियाद पर होती है, तो अपोजिशन में इसको हमने वापस दिलवाया उस खातून से, और अल्लाह उसकी इज्जत करे, अल्लाह उसको दर्जे दे बुलंद करे, उसने हमारी रिक्वेस्ट मानी और उसे पूछ ही नहीं कि वापस ले लिया, हमारी हुकूमत में फिर एक दफा ये चीज आई, मैंने असेंबली के फ्लोर पे खड़े होकर कहा कि इस पे इस्तीफा देना पड़े, मैं दूंगा इस तरह का लॉ पास हम नहीं, नहीं होने देंगे, नहीं हुआ अभी तक शुक्र। ट्रांसजेंडर की भी बात कर दूं, मैं नहीं कहना चाहता इस डिटेल में, सियासी तो महफिल ही नहीं है, जिसकी हुकूमत में पास हुआ आपको पता है, हमारे दौर में उसमें तरमीम आई वो ना रिजेक्ट हुए ना पास हुई,
मेरी पिछले दिनों बात हुई है मुश्ताक साहब से भी और दूसरे भी लोगों से, इंशाल्लाह सेनेट से मैं तो नहीं हूं लेकिन हमारी पार्टी भी है और भी सारे गुलामान रसूल हैं, इसको इंशाल्लाह पास करेंगे और इस्लामी नजरियाती कौंसिल की उसकी रिपोर्ट भी आ गई गैर इस्लामी। तो कौमी लूट के अमल को कोई इस मुल्क में जो है नहीं होने देगा इंशाल्लाह। 2018 में हमारी हुकूमत आई, देखिए हमारी सबसे ज्यादा हमदर्दी इस्लाम से है, फिर जमातें बाद में आती हैं। ये वो नुक्ता है जो मैं रखना चाहता था। तमाम जमातों में गुलामान रसूल मौजूद हैं, उन सबको जोड़ना है हमने। मैंने अपनी मिनिस्ट्री में एक अपने मिनिस्टर के लेटर पैड पे एक खत लेकर सबको भिजवाया अपनी पार्लियामेंट्री अफेयर्स में, वो आज भी रिकॉर्ड का हिस्सा है कि चेक करना वजारत कानून का काम है, लेकिन हमारे चूंकि मिनिस्ट्री ऐसी है कि उसमें तमाम मिनिस्ट्री आती थी, मैंने कहा आप अपनी एक्स्ट्रा जिम्मेदारी ये लगाएं कि कोई भी कानून ऐसा हमारे कलम के नीचे से ना गुजरने पाए, चाहे किसी भी मिनिस्ट्री से आया हो, जो इस्लाम के बुनियादी उसूल और अकायद के खिलाफ हो। तो जब कोई सब लोग अपना अपना इसमें काम करेंगे और जब सब लोग अपना किरदार अदा करेंगे अमली तौर पर और हम तैयार करें लोगों को, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, साइंसदान, जजेस बड़े इंपॉर्टेंट हैं, ब्यूरोक्रेसी, डीपीओस, डिप्टी कमिश्नर्स, फौज में हमारे ही भाई, अगर गोली खाना आसान काम नहीं है भाई, झाड़ पीस से भी इंकलाब पर लड़ने वाली फौज है ये। सियासी इख्तलाफात किसी के कुछ इश्यूज पे हो सकते हैं लेकिन फौज सबकी सांझी फौज है, ये वो फौज है जो इस्लाम की फौज है, जो लड़ेगी इंशाल्लाह अल्लाह के नाम पर लड़ेगी और लड़ती है। तो इन सब जगहों पर जब गुलामान रसूल वफात कराम जाएंगे तो सिस्टम ऑटोमेटिकली इस्लामाइज हो जाएगा। तो आखिर में मैं एमएसओ को एक बार फिर खराज तहसीन पेश करना चाहता हूं, बड़े मौलाना साहब को भी और जो हमारे आना हजरात फौत हुए हैं, जो शहीद हुए हैं, आजम तारिक साहब, उनके लिए भी मगफिरत की दुआ है, सबके लिए दुआ है। देखें मैं ये कहना चाहता हूं कि इंशाल्लाह ये जिस प्लेटफॉर्म पे मैं खड़ा हूं, यहां पर मैं आया हूं, चूंकि मैं रियासती उदे पे रहा हूं, मैं हर तबके के पास जाता हूं और मैं उनकी मोहब्बत की और इस्लाम की बात करता हूं, और इंशाल्लाह मुझे ये पता है, मैं 200% मुझे पता है कि इस प्लेटफॉर्म से किसी भी सहाबी, किसी भी अहले बैत, किसी भी मुसलमान के खिलाफ कभी नफरत नहीं इस बात में ही। बात हुई मोहब्बत की, सहाबा की, अहले बैत की और इस्लाम की हुर्मत के तहफ्फुज की बात यहां से हुई है और पकड़ी हुई है और हर दौर में हुई है। और इंशाल्लाह आखिर को हम मुसलमान हैं, थोड़े बहुत इख्तलाफात को एक साइड पर रख के बुनियादी चीजों पर अगर एक है तो हमारा दुश्मन बड़ा मजबूत है और वो बड़ा, उसने दुनिया में पंजे गाड़े हुए हैं, वो कश्मीर में भी घुसा हुआ है, वो फलस्तीन में भी घुसा हुआ है, वो पाकिस्तान की भी नजरियाती सरहदों को तबाह कर रहा है और हम आपस में एक दूसरे के गले काट रहे हैं। मैं एमएसओ का शुक्रिया अदा करता हूं और आप सबको मैं खराज तहसीन पेश करता हूं इस मुबारक मौके पर जो रबीउल अव्वल का महीना है। आपने एक फिक्री महफिल जो है वो मुनक़द की और उसमें तमाम जमातों को बुलाया और जिस तरह की गुफ्तगु यहां और भी जमातों के लीडरान ने की है, बैरिस्टर साहब ने की है, यंग मैन है, लेकिन मैं अप्रिशिएट करता हूं उन्होंने खूबसूरत दीनी बातें की हैं। आप सबके लिए मेरी यही दुआ है जो मैंने शुरू में की कि हम अपनी मर्जी से नहीं आए, अल्लाह को पता है जब वो हमें तख्लीक कर रहा था अपनी सोच के मुताबिक, उसने जो हमारा मंजिल और मकसद बनाई थी अल्लाह ताला हमें अपनी जिंदगी में वो हासिल होने दे, हासिल की तो करने की तौफीक दे और अपनी कजरवियों और अपनी बदामारियों की वजह से वो मंजिल हमसे रह ना जाए जिसके लिए अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया था। पाकिस्तान नारा तकबीर, पाकिस्तान का मतलब क्या? मजा नहीं आया, खाना खा लोगे यार, दोपहर में भी सही तगड़ा खाया होगा। नहीं ऐसे नहीं, आप खड़े हो जाओ सारे, बुजुर्ग नहीं, फ्रंट दो रोज उलमाए कराम और हमारे आमा हजरात बैठे रहे, ये लड़के नौजवान जो सारे के सारे गुलाम रसूल है, खड़े हो जाओ, अभी नारा ऐसा मजबूत लगाना है कि उड़ जाए। इधर बड़े म्यूजिक चलते हैं, इस तरह की महफिलें कम कम होती हैं, आपको पता है, आपने यहां से शैतान भगाया है आज। नारा तकबीर, मजा आया, पाकिस्तान का मतलब क्या? इसका मजा नहीं आया, पाकिस्तान का मतलब क्या? तेरा मेरा रिश्ता क्या? और हुर्मत-ए-रसूल में اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله خاتم النبيين صلى الله عليه واله وسلم ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين امين يا رب العالمين